वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें जनसत्ता.com, बेल आइकन दबा कर पाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशंस। राजनीति से ऊब गए थे सीएम योगी, पॉलिटिक्स से बनाने वाले थे दूरी, गुरु की सलाह से पीछे खींचा कदम। यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ आज न सिर्फ उत्तर प्रदेश बल्कि पूरे देश की राजनीति का जाना माना नाम बन चुके हैं। आलम यह है कि देश में जहां कहीं भी चुनाव होते हैं, बीजेपी के स्टार प्रचारकों में योगी आदित्यनाथ का नाम जरूर होता है। मगर एक वक्त ऐसा भी था जब योगी आदित्यनाथ का मन राजनीति से ऊब गया था, और वो भी राजनीति में कदम रखने के साल भर बाद ही। नमस्कार, जनसत्ता में आपका स्वागत है, और सियासी किस्से में आज बात योगी के उसी मोह भंग की। राजनीति से मोह भंग। योगी आदित्यनाथ पर लिखी गई शांतनु गुप्ता की किताब योगी गाथा के मुताबिक यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने एक मीडिया इंटरव्यू में बताया था कि एक साल में ही उनका राजनीति से मन उब गया था। वो 1998 में पहली बार गोरखपुर से सांसद चुने गए थे। एक साल तक राजनीति में रहने और काम करने के अनुभव के बाद राजनीति छोड़ने का फैसला कर लिया था। 1999 में योगी आदित्यनाथ ने अपने गुरु से राजनीति छोड़ने की बात कही, लेकिन गुरु ने उन्हें सलाह दी। अटल सरकार गिरने से थे दुखी। योगी आदित्यनाथ गोरखनाथ मठ में गायों के चारे और भंडारे के अनाज की व्यवस्था करते थे। 1999 में अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार एक वोट से गिर गई। इसके बाद योगी आदित्यनाथ ने अपने गुरु से प्रार्थना की कि वो चुनाव नहीं लड़ना चाहते हैं। उन्होंने कहा था कि राजनीति में मुद्दों की बात नहीं होती, लोग झूठ बोलते हैं। लेकिन गुरु ने योगी आदित्यनाथ को बिना किसी स्वार्थ के राजनीति में काम करने की सलाह दी। इसके बाद उन्होंने 1999 का चुनाव लड़ा और लोकसभा में भी पहुंच गए थे। पहला चुनाव हार गए थे योगी। आज चुनावों में बीजेपी की जीत की गारंटी माने जाने वाले योगी आदित्यनाथ अपनी जिंदगी का पहला चुनाव हार गए थे। वो एक छात्र संघ चुनाव था जिसमें योगी एबीवीपी की तरफ से चुनाव लड़ना चाहते थे, मगर विद्यार्थी परिषद ने टिकट नहीं दिया तो निर्दलीय ही खड़े हो गए। उस चुनाव में योगी हार तो गए, पर उस हार में भी जिंदगी की जीत का मंत्र छिपा था, जो बात आज सब जान चुके हैं। योगी आदित्यनाथ का यह किस्सा आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में बताइए, और ऐसे ही दिलचस्प सियासी किस्सों के लिए बने रहिए जनसत्ता के साथ।